हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। दिस इज अभिषेक अग्निहोत्री, योर मैथ्स टीचर फ्रॉम स्प्रिंग डेक कॉलेज पीलीभीत। आई वेलकम यू इन मैथ्स प्लैनेट। टुडे वी आर गोइंग टू सॉल्व सम क्वेश्चंस ऑफ एक्सरसाइज 6.1 फ्रॉम एसचैनल पब्लिकेशन। ओके, यू कैन सी ऑन द बोर्ड वी हैव टेकन द फर्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। ओके, फर्स्ट क्वेश्चन यू कैन गो थ्रू। In the given figure, line AB and CD, this is line AB and this is line CD. Line AB and CD intersect at point O. This point of intersection will be named as O. Okay. Now, angle BOC is 60 degree. It is given here in the figure. You can see BOC. This is given 63 degree. Now, you have to find out angle X, Y and Z. Okay. First thing, if you don't know about vertically opposite angles, then we discussed this in very first video of this chapter. That is line and angles introduction. So you can see here angle BOC is given as 63 degree whenever two straight lines intersect at a point. Okay, like this. Whenever two straight lines intersect at a common point, then these angles are known as vertically opposite angles. Okay. जो एक दूसरे के बिल्कुल सामने होते हैं, बिल्कुल opposite होते हैं, those angles are known as vertically opposite angles, and these angles are always equal to one another. तो ये angle आपका इसके equal होगा और ये वाला angle इसके equal होगा, ठीक है? This same property we are going to use in this question. As given that AB and CD are straight lines, so angle AOD, will be equal to angle COB, या तो कह सकते हैं angle BOC. Okay, angle BOC, this value is given here as 63 degree. तो जब ये वाला angle इसके equal है by property of vertically opposite angles. Okay, यहां पे लिख देंगे vertically opposite angles. Okay. Now AOD is given as X. ठीक है? AOD की जो value देती है वो X देती है, तो X की value आप यहाँ से find out कर लेंगे 63 degree. आपको X, Y और Z की value find out करनी थी और उसमें से एक value आपके पास आ गई. Now we have to find the value of Y and Z. ये तो आपको पता ही है कि Y और Z की value equal होगी. ठीक है? तो हम लोग कई सारे मेथड से इसे फाइंड आउट कर सकते हैं. हम लोग डिस्कस करेंगे कि किस तरीके से फाइंड आउट कर सकते हैं, बट फर्स्ट वी आर गोइंग टू द लीनियर कोलीनियर प्रॉपर्टी. ओके, दीज आर फॉर्मिंग लीनियर पेयर. ओके, दीज आर फॉर्मिंग लीनियर पेयर. सो द सम ऑफ वाई एंड 63 विल बी 180. ऑलराइट, या फिर हम लोग ऐसे भी कह सकते हैं द सम ऑफ वाई एंड एक्स विल बी 180 डिग्री और दीज आर लीनियर पेयर. सिंस एंगल एक्स एंड वाई आर लीनियर पेयर, जब लीनियर पेयर है तो एंगल एक्स प्लस वाई कितना हो जाएगा 180 डिग्री, इक्वल टू 180 डिग्री. X की वैल्यू आप पहले फाइंड आउट कर चुके हैं 63 डिग्री प्लस Y इज इक्वल टू 180 डिग्री. यहां से हम लोग को मिल जाएगा एंगल Y इक्वल टू 180 माइनस 63 डिग्री 170. तो एंगल Y इज इक्वल टू 170.
but angle y equal to angle z with property vertically opposite angle. Okay, vertically opposite angles are there, so these will be equal. So angle z is equal to 170, same as angle y. So you can see here we have found out these three angles, angle x, angle y and angle z. This was the supposed question which we were solving for value of x, y and z. दूसरे मेथड से कैसे सॉल्व कर सकते हैं, देखिए ये वाला 63 डिग्री एंगल है, तो अपोजिट एंगल x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 63 डिग्री. उसके बाद में आप y और z को वर्टिकली है अपोजिट एंगल बोल के इसे a ले सकते हैं और इसे भी a ले सकते हैं. जब दोनों को आप a ले लेंगे तो आप 360 डिग्री की प्रॉपर्टी नोट करेंगे, एंगल फर्स्ट प्लस एंगल सेकेंड प्लस एंगल थर्ड प्लस एंगल फोर्थ. ओके, तो फर्स्ट वाला आपका ये वाला 63 आ गया है, सेकंड वाला आपने ए ले लिया है, थर्ड वाला 63 हो जाएगा और फोर्थ वाला भी क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा. तो ये सारे मिलकर कितने बन गए, 360 डिग्री. तो इसे जब आप सॉल्व करेंगे तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो 126 आ जाएगा और इन दोनों को प्लस करने पे 2a आ जाएगा. जब आप इसे ए की वैल्यू के लिए सॉल्व करेंगे तो आपकी वाई और जेड की वैल्यू आ जाएगी. ठीक है, so there are many methods you can find out the same answer for this question, but we have used the property of vertically opposite angles and linear pair property. Now we are moving forward towards our next question, question number 19. Okay, now you can see question number 19 on the screen. In this question it is given, in the given figure find the value of y. Okay, here are three straight lines A, B, C, D and E, F. These are intersecting at a common point. This can be named as O. Okay, हम लोग इसे O ले लेंगे. जब O ले लेंगे तो इसे सॉल्व कैसे करना है पहले तो उसे समझ लेते हैं, उसके बाद में स्टेप बाय स्टेप हम लोग यहां पे रिटर्न सॉल्यूशन करेंगे. तो देखिए A, B और C, D, ये दोनों जो लाइंस हैं ये आप देख सकते हैं, मैं इसे डबल कर दे रहा हूं, ए बी एंड सी डी ये दोनों लाइंस एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, तो इनसे एक वर्टिकली अपोजिट का पेयर बन रहा है बी वाई और ये वाला एंगल, तो ये दोनों एंगल इक्वल हो जाएंगे. तो जब ये वाला 3y है तो इसे भी 3y ले सकते हैं. ठीक है, सेम वे अगर हम लोग इसकी बात करें, ये ई एफ लाइन और ए बी लाइन, तो इसमें 5y एक एंगल पेयर एंगल फॉर्म हो रहा है, तो इसका वर्टिकली अपोजिट ये वाला एंगल आएगा. ठीक है, ये वाला एंगल वर्टिकली अपोजिट हो जाएगा, तो इसे भी हम लोग 5y ले सकते हैं. इन द सेम वे सी डी एंड ई एफ, दीज टू लाइंस आर आल्सो इंटरसेक्टिंग ईच अदर, सो 2y एंगल कैन बी टेकन इक्वल टू दिस एंगल. ओके, सो दिस कैन आल्सो बी टेकन 2y. अब आपके पास ये जितने भी एंगल्स हैं, ऑल दीज सिक्स एंगल्स यू हैव, ये 3y में आएगा, ये 5y हो जाएगा और ये 2y हो जाएगा. जब सारे एंगल्स आपके पास हैं, देन इन सारे का सम कितना हो जाएगा, इन सबका सम, क्योंकि ये पूरा राउंड फिगर कंप्लीट कर रहा है, दिस विल बी कंप्राइजिंग ऑफ एंगल्स 360. ओके, जब इन सभी को आप ऐड करेंगे तो ये 360 हो जाएगा और इसे इक्वेशन को सॉल्व करके आप y की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं. ओके, नाउ फॉर सॉल्यूशन we can see that AB, CD and EF are straight lines intersecting at common point O. Okay,
So by using vertically opposite angles property, by using vertically opposite angle property, we can say that what angle DOB, angle DOB equal to angle COA. The value of this angle is 3/1. Now we will take second pair. तो हम लोगों ने ये वाला angle ले लिया है और ये वाला angle, ये vertically opposite हो गया. Next time इसे लेना है और इसे लेना है. ठीक है? ये दोनों vertically opposite angle हो गए. तो angle EOB, angle EOB equal to angle कौन सा हो जाएगा? AOF. This will be taken as 5/1. This is equation number 2. Now again in the last pair, COE, angle COE equal to angle FOD. This is equal to 2/1. This is equation number 3. Now we have said that these are three vertically opposite angles pair. The total angles will be 6. ठीक है? अब इन सभी का add जब करेंगे तो कितना हो जाएगा? 360. तो यहाँ पे लिखेंगे हम लोग by angle sum property, by angle sum property. एंगल सम प्रॉपर्टी में क्या होता है? सारे एंगल्स का सम जो होता है एक पॉइंट के ऊपर अगर बन रहे, एक पॉइंट पे अगर कई सारे एंगल्स बन रहे हैं और राउंड अप पूरा कर रहे हैं तो उनके एंगल का सम कितना होगा? 360 डिग्री होगा. ठीक है? तो ये सारे सिक्स एंगल्स हम लोग एक बार में लिख लेते हैं. DOB प्लस COA प्लस EOB प्लस फोर्थ एंगल AOF प्लस COE प्लस FOD, एंगल FOD. दीज सिक्स एंगल्स विल गिव अस अ सम ऑफ 360 डिग्री. ओके, ये सारे मिलकर 360 डिग्री हो रही है. अब यहां से हम लोग यहां से सारे एंगल्स की वैल्यू इसमें पुट कर रहे हैं. DOB और COE ये दोनों 3/3 है. तो यहां पे इसके केस पे 3/2, सेकंड वाले के केस पे भी 3/2, प्लस इन दोनों एंगल्स के केस पे 5/5/5 वैल्यू प्लेस कर देंगे. 5/5 + 5/5, ओके, प्लस 2/2 + 2/2, दिस विल बी 360. 3 + 3 = 6 + 5 = 11 + 5 = 16, 16 + 4 = 20. Okay, so this will give us 25 = 360. और y की वैल्यू जब यहां से हम लोग फाइंड आउट करेंगे इसी की हेल्प से हम लोग y की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे तो 360 जो है वो आपका 20 से डिवाइड हो जाएगा. 0 कैंसिल 2 18. ओके, सो फाइनल वैल्यू ऑफ y इज 18 डिग्री. And what you have to find out in the question? Find the value of y. We have find out the value of y. So this is the whole procedure by following which you can find out the value of y using vertically opposite angle property. Now taking next question. Okay, students, you can see question number 20 on the board. In the given figure, if AOC, ये वाला है, ठीक है? AOC plus BOD कौन सा है? ये वाला है. These are in total 284 degree.
ये एंगल प्लस ये एंगल आपका 284 डिग्री गिवन है एंड यू हैव टू फाइंड आउट ऑल फोर एंगल्स इन द गिवन फिगर. ओके फर्स्ट वी हैव टू फिगर आउट दैट व्हाट विल बी द डिनोशन ऑफ हाउ वी आर गोइंग टू डिनोट ऑल दीज एंगल्स. सो वी कैन टेक हियर दिस वन एज एंगल वन, दिस वन एज एंगल टू, this one as 3 and this angle will be taken as angle number 4. Okay. So, making it more clear, you can also take these angles as equivalents. क्योंकि आप जो values लेते हैं, तो values इसके साथ में किसी तरह का कोई confusion ना हो, तो आप इसे P ले सकते हैं, इसे Q ले सकते हैं, इसे R ले सकते हैं और इसे S ले सकते हैं. ठीक है? We are taking angle P, Q, R and S. Now, solving this question as we can see that AB and CD are straight lines so angle P will be equal to angle P is equal to angle Q. Okay, by property of vertically opposite angles. This is equation number 1. Also given that गिवन क्या है एंगल AOC प्लस BOD. अब AOC आपका P ले लिया है हमने और BOD क्या ले लिया है Q ले लिया है. ठीक है तो एंगल P प्लस Q कितना दे रखा है 284. यहां पे P के प्लेस पे P रहेगा और Q के प्लेस पे हम लोग यहां से P ले सकते हैं क्योंकि P और Q इक्वल है तो P Q के प्लेस पे भी हम लोग P ले लेंगे 284. यहां पे लिख देंगे ब्रैकेट में सिंस एंगल P इज इक्वल टू एंगल Q क्योंकि P Q के इक्वल है इसलिए Q के प्लेस पे भी हमने P ले लिया देन 2P 2 एंगल P विल बी इक्वल टू 284. फ्रॉम हियर वी विल गेट एंगल P इज इक्वल टू एंगल P इज इक्वल टू 284 अपॉन 2. 2 × 2, 2 × 8, 2 × 4. Angle P equal to 142 degree equal to angle Q. तो आपके दो एंगल P से आ रहे हैं क्योंकि P और Q दोनों इक्वल है. P की वैल्यू आपने फाइंड आउट कर ली है तो Q की वैल्यू भी क्या होगी इक्वल हो जाए. टू एंगल्स वी हैव फाउंड आउट P एंड Q. नाउ वी विल फाइंड दैट व्हाट इज द वैल्यू ऑफ R एंड S. तो हम लोग एक तो प्रॉपर्टी ये यूज कर सकते हैं कि ये 142 है ये 142 है इसे और इसे हम लोग इक्वल मानेंगे तो एक्स एक्स ले तो 2x आ जाएगा उसकी वैल्यू फाइंड आउट करना. या फिर सेकेंड मेथड हम लोग ये यूज कर सकते हैं कि एंगल P एंड एंगल S आर ऑन अ स्ट्रेट लाइन सो दीज आर फॉर्मिंग अ लीनियर पेयर. ओके ये लीनियर पेयर फॉर्म करना है तो P प्लस S कितना हो जाएगा 180 डिग्री. ठीक है तो यहां पे इसके आगे का सॉल्व करते हैं प्रोसेस क्या होगा यहीं पे स्टार्ट करते हैं. एस एंगल पी एंड एंगल एस आर लीनियर पेयर दीज आर लीनियर पेयर सो एंगल P प्लस S कितना हो जाएगा 180 डिग्री. ठीक है P प्लस S 180 डिग्री और P की वैल्यू हम लोगों को पहले से ही पता है 142 है तो P के प्लेस पे 142 रख देंगे प्लस एंगल S इक्वल टू 180. जब हम लोग 142 को उधर लेके जाएंगे तो ये 142 माइनस हो जाएगा. ठीक है 142 जब माइनस हो जाएगा तो बचेगा कितना S 38.
ओके, तो 38 डिग्री जो है वो वैल्यू आपकी आ गई एस की, एंड वी नो दैट एंगल एस इज वर्टिकली अपोजिट टू एंगल आर, एंगल पी एंगल आर इज इक्वल टू एंगल एस इक्वल टू 38 डिग्री. व्हाई? बिकॉज दीज आर वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स. सो यू कैन सी हियर वी हैव टू फाइंड आउट ऑल फोर एंगल्स ऑफ दिस फिगर. फर्स्ट एंड सेकेंड एंगल्स आर इक्वल टू 142 डिग्री, थर्ड एंड फोर्थ एंगल्स आर इक्वल टू 38 डिग्री. अगर हम लोग क्रॉस वेरीफाई करना है कि हमारा आंसर सही है या नहीं है तो कैसे चेक करेंगे, देखिए इस एंगल को हम लोगों ने कितना लिया 142, इस वाले एंगल को कितना लिया 142, इसे लिया है 38, और फोर्थ वाले को भी कितना लिया 38. अब इसे जरा ऐड कर लीजिए, 8 8 16 16 प्लस 4 20 20, जीरो यहां पे आ गया, 2 रिमाइंडर, 4 4 8 and 2 2 रिमाइंडर वाले 10 हो गया, 10 प्लस 6 16 16, 1 रिमाइंडर 1 प्लस 1 2 प्लस 1 3 360. तो इन सारे एंगल्स का सम 360 आना चाहिए था एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है, तो सारा 360 आ रहा है, दैट मींस आवर आंसर इज राइट. That is how you can check your answer whether you are going in the right direction or not. Okay. So guys, this is all for today's session. We have solved question 18, 19 and 20 in this exercise. On the same concept, you will try to solve question number 21 and 22 at your home. Okay. If you find any kind of difficulty, any kind of query, then you can put it in comment box. We will see you in the next video. Till then, take care. Thank you.